चलिए चलिए भाई क्या हुआ मनोज भाई क्या अंदर क्या हुआ चलिए बैठते रहिए आप लोग चलते फिरते रहिए और जो है यहाँ पर जो है किसी तरह का जो है वो आप लोग ना आए तो कहीं ना कहीं अब ये तस्वीर जो है अब आपको देखने को मिल रही होगी। तो देखिए अब ये मकान का जो 2 मंजिला मकान है वो कॉर्नर पर, यानी कि हम आपको एक बार फिर से अपडेट दे दें कि जो ये रास्ता है वो बोल दीजिए और देखिए थोड़ा सा बोल दीजिए रास्ता बंद कर दिया गया है और पूरे रास्ते के बाद अनुरोध किया जा रहा है कि आप लोग चलते फिरते रहे, यहाँ अनावश्यक रूप से खड़े न हो। आप लोग चलते फिरते रहे। योगी का जो है बुलडोजर अब पहुंच चुका है, उसके बाद जो है वो अब दूसरा रास्ता बंद कर दिया गया है। हालांकि जो जिसका मकान है वो लगातार विरोध कर रहा था और ये तस्वीर हम आपको नाराजगी जताई कि जो है कार्रवाई में देरी न हो, तो जिसको देखते हुए जो है SIR के कार्यक्रम को ख़त्म होने के बाद जो है तमाम जो है शासन प्रशासन के साथ मौजूद है और लोग जो है वो अब DDA का जो बुलडोजर है वो पूरी तरह से चलेगा, क्योंकि CM योगी ने कहा था कि जो है वो कार्रवाई उसको जो है जल्द से जल्द पूरी करे। तो ये तस्वीर हम आपको दिखाएंगे, ऊपर की तरफ तस्वीर दिखाएंगे। देखिए ये हथौड़ा लगातार चल रहा है और आपको हथौड़े की तस्वीर हम आपको दिखाएंगे। साथ साथ जो है वो देखिए यहाँ पर मस्जिद भी है और मस्जिद के साथ साथ जो है उस मस्जिद के ठीक सामने वाली नाराजगी के बाद जो है अब कार्रवाई की बात देरी कही जा रही थी। उसके बाद जो है शासन प्रशासन जो आता है और कार्रवाई अब ये देखता है, तो कहीं ना कहीं देखिए अब तस्वीर जो है दिन पर दिन आपको बदलती हुई दिखाई देगी। और जिस तरह से कहा गया 17.4 मीटर की जो रास्ते को जो सकरा रास्ता था उसको चौड़ीकरण के रास्ते में पीछे जाइए, पीछे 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 जाइए, आप सबसे अनुरोध है पीछे जाइए। लगातार जो है अधिकारी भी पीछे जाइए, पीछे जाइए। ये जो है चोट न लगे या क्षति न पहुंच सके, बढ़ाते रहिए, खड़े मत रहिए। आप लोग पीछे रास्ता के लिए चलने देगा रास्ता आप लोग चलते रहिए भाई, खराब हो गई आप लोग चलते रहिए, अनावश्यक आप लोग। बिजली का तार देकर चलते रहिए।
थोड़ा पीछे क्या मतलब मिल रहा है यहाँ देखने में। आगे बढ़ते रहिए आप लोग, आगे बढ़िए।